बधाई हो। वो फीड में आपको लकी ड्रॉ निकला, इसके बारे में हम आपसे एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं। तो कैसे पता चला कि इसके अंदर कूपन वगैरह निकलते हैं? कूपन मुझे नहीं पता चला, एक्चुअल में मम्मी ने खोला था खट्टा। मूव फार्म की मैं जो एप्लीकेशन है उसको पहले से फॉलो करता था। अच्छा। और मैं तो देखते ही उसको स्क्रैच करके उस पर डाल दिया। अगले दिन मूव फार्म से कॉल आया था, उन्होंने इन्फॉर्म किया, बहुत सी खुशी हुई। अभी आप उपहार लेके कैसा महसूस हुआ? बहुत बढ़िया, बहुत। कोई एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा अब तक का? अभी तक का बढ़िया एक्सपीरियंस रहा है और मूव फार्म से हमेशा जुड़े रहेंगे। मूव फार्म की हमको हम भी सहयोग करेंगे, मूव फार्म हमें सहयोग करता है।